حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يبلغ مدحه القائلون ولا يعطينا ما هو اللادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوث الفتن الذي ليس لسقته حد محدود ولا نات موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته ووتد بالصخور ميادان عرضه ثم الصلاة والسلام على نبي الأمي المكي المدني القرشي الهاشمي الأبتحي مولى ومولى الكونين جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المبين بسم الله الرحمن الرحيم واشروهن بالمعروف تدرود بجي محمد وعلى محمد آپ حضرات سے التماس ہے ایک مرتبہ سورہ ہم تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت کر کے دھرمسی پروار کیشوانی پروار اکبر علی جمعہ بھائی آثاریہ کی روح کو ارسال کر اللہم صلی اللہ علیہ وسلم اللہم صلی اللہ علیہ وسلم اللہم صلی اللہ علیہ وسلم ایک ضرور بھیجے محمد والے محمد اکبر مہندی صاحب مولانا صاحب قبلہ تشریف فرما ہے التماس کروں گا کہ اس تشریف لے آئیں ایک ضرور بھیجے محمد والے محمد حاضرین گرامی قدر گفتگو کا آغاز کرنے سے پہلے میں چند چیزیں عرض کرنا چاہوں گا دین مبین اسلام فطرت انسان کے مطابق ہے خود فطرت انسان یعنی ہیومن نیچر جو ہے اسی کے مطابق دین مبین اسلام ڈیزائن ہے دونوں میں کوئی فرق نہیں پایا جاتا ہے یعنی ہیومن نیچر اور اسلام بس یہ ہے کہ انسان اپنی انا ایگو تکبر کی وجہ سے اس کو ایکسپٹ کرنے سے انکار کرتا ہے دو الفاظ کے اوپر غور کریے گا
एक है फीजिबल और एक लफ्ज है प्रैक्टिकल इम्प्लीमेंटेशन। हिंदी में उसका ट्रांसलेशन होगा जो आप तक पहुंचने की कोशिश करूंगा मैं, व्यवहारिक और रचनात्मक। तवज्जो फरमाइएगा इन दो अल्फाज के ऊपर और इसी तनाजुर में और इसी विजन में आप मेरे मारूजात को मुलाहजा फरमाएं कि जब हम किसी चीज के ऊपर निगाह करते हैं तो हमारी निगाहें इस काबिल नहीं है कि हकायक को दर्क कर सकें। अगर इन दो लफ्जों के ऊपर हम गौर कर लेंगे कि व्यवहारिक है या नहीं, रचनात्मक है या नहीं, बस इसी में वाशरुहुन्ना बिलमारूफ। लोगों को परवरदिगार आलम ने खिताब किया है, खिताब करते हुए ये फरमाया है कि तुम अपनी बीवियों से हुस्न सुलूक करो, अपने बीवियों से अच्छा सुलूक करो। सरकार खत्मी मर्तबा हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं खैरकुम खैरकुम लिन्निसाए वल बनात, तुम में से बेहतरीन वो है जो ख्वातीन के लिए बेहतरीन हो और बच्चियों के लिए बेहतरीन हो। मौलाना तकियान अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं अल्लाह अल्लाह फिन निसाए व मा मलकत ऐमानकुम, यानी तुम लोग निगहबान हो, तुम लोग जिम्मेदार हो, तुम्हारी जिम्मेदारी है कि तुम अपनी ख्वातीन के साथ और जो तुम्हारे जेरे दस्त यानी उस जमाने में जो कनीजें हुआ करती थी उनकी निगहबानी करो। हदीस में फिर वारिद है अक्सरुल खैर फिल निसा, यानी सबसे ज्यादा खैर कहां पे है, निसा में है। हदीस में फिर वारिद है इन्नमल निसाओ इन्नमल मरा तो लो बतुन फला तुजय्युहा, औरत एक दिलबर है, एक नाजुक शय है, उसको जाया मत करो। अजीजान गिरामी ये तमाम अहादीस हमको मुतवज्जे करती हैं कि हम ख्वातीन के साथ हुस्न सुलूक करें। उसके बाद एक हदीस बढ़ के कहती है अकमल मोमिनीना ईमानक, तुम में से सबसे ज्यादा ईमान वो रखता है कि जिसका अखलाक बेहतर हो, वालसफिन दे अहले ही और अपने ख्वातीन के ऊपर मेहरबान हो। अब इन तमाम अहदीस को जमा करें, जमा करने के बाद एक नतीजा निकलता है जिसकी बाजगश होती है अखलाक की तरफ, तो इंसान ख्वातीन से हुस्न सुलूक करे।
فمدارو ای حال ہر حال میں ان کے ساتھ مدارا کرو یعنی اچھی گفتگو کرو ہر حال میں. تو ان تمام چیزوں کی بازگشت کس کی طرف ہوتی ہے؟ بہترین اخلاق کی طرف. ان تمام احادیث کو اگر ہم جمع کریں گے تو اس کی بازگشت یہ پلٹے گا کس کی طرف؟ اخلاق یعنی انسان کا بہترین اخلاق. پھر حدیث کہے گی کہ عورتوں کی عزت کون کرتا ہے؟ عورتوں سے حسن سلوک کون کرتا ہے؟ جو اعلی اور بالا مقام کے ہوتے ہیں. حدیث میں پھر ارشاد ہوتا ہے کہ صفات انبیاء ہے کہ عورت سے حسن سلوک کیا جائے. اب ان تمام باتوں کو آپ جمع کر لیں آخر میں صرف اور صرف ایک نتیجہ اخذ ہوتا ہے کہ ہر شے کی ان تمام احادیث میں بازگشت ہوتی ہے اخلاق سے کہ انسان بہترین اخلاق سے پیش آئے. اور انسان سب سے زیادہ کہاں پر رہتا ہے؟ سب سے زیادہ وقت کہاں پر دیتا ہے؟ اپنے گھر میں دیتا ہے. تو گھر میں دیتا ہے تو اچھے اخلاق سے پیش آئے. اچھے اخلاق سے جب انسان پیش آئے گا تو گھر کا جو ماحول ہے وہ بھی اچھا رہے گا. اور یہ بھی جانیے کہ جنت میں کثیر تعداد میں جانے والوں کی صفت کیا ہے؟ حسن خلق. بہترین اخلاق والے لوگ جنتی ہوں گے. بعض حدیث میں بھرا پڑا ہے یہ باتیں لکھی ہوئی ہیں حدیث میں کہ جہنم میں کون لوگ جائیں گے؟ جو بد اخلاق ہوں گے. بد اخلاق لوگ جہنمی ہوں گے. اخلاق والے لوگ جنتی ہوں گے. بہترین اخلاق کا مالک ہم کو بننا ہے تو کہاں پر؟ سب سے پہلے جن کو صنف نازک گردانا گیا ہے. اب عزیزان گرامی تمام گفتگو ہو گئی. اب اس کے علاوہ حدیث میں آتا ہے کہ ہم کیسا سلوک رکھیں. پیغمبر اسلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم الفاظ کے اوپر غور کریے گا. میں دوست رکھتا ہوں کہ میں بازار جاؤں. میں دوست رکھتا ہوں کہ میں بازار جاؤں اور اپنی عیال کے لیے کوئی شے کو خریدوں. لوگ کیا کہتے ہیں؟ ہمارے پاس وقت نہیں ہے. سرکار فرماتے ہیں میں دوست رکھتا ہوں. لوگ کہتے ہیں ہمارے پاس وقت نہیں. میں دوست رکھتا ہوں کہ بازار جاؤں. یعنی خود بازار جانا اور وہاں سے کوئی شے خریدوں اور اس شے کو لے کر گھر پہ آؤں اور اپنے عیال کو دوں. یہ اس کے مانند ہے کہ جیسے صدقے کو مستحق تک پہنچا دیا جائے. توجہ کریے گا. صدقہ نکالنا الگ ہے اور صدقے کو مستحق تک پہنچا دینا الگ ہے.
यानी मैं दोष रखता हूं कि मैं बाजार जाऊं कुछ खरीदूं और आयाल तक पहुंचाऊं, ये जो काम है ऐसा है कि जैसे सदके को मुस्तहक तक पहुंचाना। इमाम अजहरुद्दीन अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मैं दोष रखता हूं कि मैं बाजार जाऊं और गोश्त खरीद कर लाऊं। किसके लिए? अपने आयाल के लिए। ये मुझको महबूब है, राहे खुदा में बंदा आजाद करनी थी। राह खुदा में बंदा आजाद करने से ये बेहतर है कि ये हाँ मैं काम को अंजाम दूं। अजीजाने गिरामी, ये गुफ्तगू जो है वो उसी उन्वान में फिर आती है कि एक दूसरे को हदिया दो, तहा दो, हदिया दो। क्या हदिया देने का क्या है? तहाब्बु, ताकि एक दूसरे के दरमियान मोहब्बत पैदा हो। जैसा कि कुरान बयान करता हुआ जअलना बैना मवद्दा वर रहमा, और हमने करार दिया है दोनों के दरमियान क्या? मोहब्बत और रहमत। ये कैसे होगा? ये उसी वक्त होगा जब इंसान उसकी छोटी छोटी चीजों के ऊपर गौर करेगा। तहाद दो, एक दूसरे को हदिया दो, ताकि एक दूसरे के दरमियान मोहब्बत पैदा हो। आज जो मोहब्बत नहीं है वो इसी वजह से नहीं, सिर्फ एक तरफ निगाह रखी जाती है कि मजम्मत हुई है, और एक तरफ निगाह रखी जाती है कि हमको शरफ बख्शा गया है। यानी जो हमारा समाज है मेल डोमिनेटिंग सोसाइटी, उस हिसाब से हम उन हदीसों को ले लेते हैं, लेकिन जब अहादीस की तरफ हम निगाह करेंगे तो आदिश ने बैलेंस गुफ्तगू की। मैं पढ़ रहा था तो मैंने पढ़ा अन्निसा और हबाइल शैतान, औरत क्या है? शैतान की रस्सी है। हम सब खुश हो जाते हैं कि औरत को शैतान की रस्सी गर्दाना गया, लेकिन फिर मैंने दूसरी जगह रवायत को पढ़ा, वहां पर रवायत है कि जो उजाब है यानी गैर शादीशुदा, वह इख्वान शैतान, यहां पर है निसा हवाल शैतान। तो इस्लाम तमाम गुफ्तगू करता है, तो मुझको यह रवायत मिली कहां पर? जब कमारे लोगों का तस्करा हुआ, वहां पे है इख्वान शैतान, ये शैतान के भाई हैं। अब जाहिर सी बात है, सिंपल फार्मूला है कि इधर भी शैतान का तस्करा हुआ इधर, तो ये दोनों मनफी बातें हैं, माइनस माइनस हो रहा है, तो उसको प्लस क्या किया जाएगा? जब कंपाइल होगा, एक उज्जात एक कुंवारा, यानी वो शादी के बंधन में बंधेगा, जब निकाह होगा, तो इधर से भी इख्वान शैतान गर्दाना गया, वहां से हबाइल शैतान, कि ये शैतान की रस्सी है। लेकिन जब दोनों को इकट्ठा किया जाएगा तब रवायत कहती है कि सोने वाला जो शादीशुदा सोने वाला है वो उस कमारे से बेहतर है कि जो रोजेदार भी है और कायमुल लैल भी है।
एक गुरु भेजे मोहम्मद वाले में, तो अजीजान गिरामी हम जब गुफ्तगु को देखें कि इस्लाम हमसे क्या तकाजा कर रहा है, इस्लाम हमसे चाहता है कि जो ज़ईफ और कमजोर है उसके साथ हम हुस्ने सुलूक करें और उनके साथ अच्छे से पेश आए और उनके साथ मुरव्वत रखें, उनके साथ हमदर्दी रखें। हम ये सोचते हैं कि हमको सिर्फ शरफ हासिल है। इन्ना अकरमकुम इंदल्लाह अतकाकुम, हमको सिर्फ शरफ हासिल नहीं है बल्कि अल्लाह के नजदीक करामत वाला वो है जो तुम में से सबसे ज्यादा परहेजगार है, यानी सबको दावत दे दीजिए, चाहे वो सिन से मर्द से हो और चाहे वो सिन से औरत से हो, और सबके लिए वो तकलीफ बयान हो गई, तमाम चीजें बयान हो गई। आपके लिए आया कि असाइक अल मुजाहिद, यानी कोशिश करने वाला मुजाहिद है अपने अहल अयाल के रिस्क को हासिल करने के लिए, कोशिश करने वाला मुजाहिद है। दूसरी जानिब जब हम देखेंगे खातून के लिए क्या आया है, तो जिहाद अल मरा से हुस्न तबव्वुल, औरत का जिहाद यह है कि वो अपने शौहर के साथ हुस्न सुलूक करे। हमारे जिहाद का जो निजाम है वो एक तो जिहाद बिन नफ्स जब हम करेंगे, जब मारके जिहाद मैदान में जाना होगा, लेकिन अगर अमन का जमाना है तो क्या असाई कोशिश की जाए, किसके लिए, अपने अहलो अयाल के लिए, कि अपने अहलो अयाल की बेहतरीन परवरिश की जाए। ये शरीयत का भी कानून है, आपको मालूम है कि नान नफका वाजिब है, नान नफका वाजिब है, सर्दी में सर्दी का लिबास, गर्मी में गर्मी का लिबास, ये वाजिब है, लेकिन शरीयत का एक कानून इस्तेबाब के दायरे में भी आता है कि उनको अच्छे से रखना, उनके साथ हुस्न सुलूक करना, ये सबसे ज्यादा जरूरी है कि हम हुस्न सुलूक करें, किससे, अपने अहलो अयाल के साथ। अजीजान गिरामी, ये हुकूक की बहस है, थोड़ा सा हम आगे आए। हुकूक, हक्कुल्लाह 24 घंटे में हमारे ऊपर एक मर्तबा वाजिब है, नमाज जो पंजगाना नमाज है वो 24 घंटे में एक वाजिब है, उसके अलावा कोई वाजिबात नहीं है हमारे दिन में। हक्कुल्लाह, साल में एक मर्तबा रमजान अल मुबारक पड़ेगा, एक महीने के रोजे, जिंदगी में एक मर्तबा हज, यह हक्कुल्लाह है, लेकिन 24 घंटे में जो हुकूकुन नास है उसमें आप देखिए कितनी वसात पाई जाती है। घर के अंदर है
तो अयाल, फकीर, मिस्कीन, वालदैन, ये तमाम रिश्तेदार। लेकिन ये हक्कुन्नास जो है वो हमारे ऊपर 24 घंटे में वाजिब होता है, और उसमें अयाल जो है वो उसको बयान किया गया है कि उसकी एक अजमत है। हम सोचते हैं कि हम अपने इबादात के जरिए से, अपनी रियाजतों के जरिए से, अपनी कोशिशों के जरिए से कामयाब हो जाएंगे, सात का इंतकाल हो गया, पैगंबर इस्लाम हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नफ्स से नफीस तशरीफ लाए, जनाजे में शरीक हुए, जनाजे को कांधा दिया, सात तकबीरों से नमाज पढ़ाई, सात को कब्र में उतारा, मां ने इस मंजर को देखा, हनी लका या सात, ऐ सात तुमको मुबारक हो कि खुद पैगंबर इस्लाम तुम्हारे साथ ऐसा सुलूक कर रहे हैं। आप गौर करिए और फिक्र करिए कि हम क्या सोचते हैं। हनी लका या सात, मुबारक हो, जन्नत मुबारक हो, कामयाबी मुबारक हो कि तुमको ये शरफ और एजाज मिला कि पैगंबर इस्लाम आए हुए हैं और आपको सुपुर्द खाक कर रहे हैं। पैगंबर ने पलट के जवाब दिया, नहीं, इसके लिए कोई शरफ नहीं है, इसको कोई फायदा नहीं हुआ है। तो मां ने तड़प के कहा, आप रहमत रहमतुल आलमी, पैगंबर ने जवाब दिया कि इसको जहन्नम भेजा जा रहा है क्योंकि अहलो आयाल के साथ इसका सुलूक अच्छा नहीं था। अजीजान गिरामी, इस हदीस को अगर हम मुलाहिजा फरमाएं, इस वाक़े को, इस रवायत को, कि पैगंबर इस्लाम ने जिसको सुपुर्द खाक किया हो, आम इंसान मरता है तो उसकी पांच तकबीर होती है, सात तकबीरों से नमाज पढ़ाई हो और उसको दोजख भेजा जा रहा है सिर्फ और सिर्फ किस लिए, क्योंकि वो अपने आयाल से अच्छा सलूक नहीं रखता था। हम अपनी जबान से, अपने रफ्तार से, अपने गुफ्तार से घर में क्या क्या करते हैं। गौर करें, एक बहुत बड़े आलम दीन गुजर गए, उनके बेटे ने ख्वाब में उनको देखा, देखा कि वो सही और सालिम है, पूरा जिस्म उनका सही और सालिम है, लेकिन उनके होठ ये जख्मी थे। तो बेटे ने पूछा, बाबा आपका तो पूरा बदन सालिम है, ये आप तो होठ क्यों सालिम नहीं है, यहां पे
आप जख्मी हैं, आपके होठ की हालत बहुत खराब है, तो बाप ने जवाब दिया कि मैं इस बहन से, इस लव से तुम्हारी माँ को अच्छे अलकाब से नहीं बुलाता था। लेकिन तुम्हारी माँ कुछ नहीं कहती थी, मैं इन लबों से अच्छे से मुखातब नहीं होता था। इस वजह से मुझको ये तकलीफ मिली हुई है कि मेरे लब जख्मी हैं। बेटा बेदार हुआ सुबह और अपने माँ के पास आया, उसने इस कजिए को बयान किया। माँ ने कहा हाँ तुम्हारे बाप मुझको अच्छे अल्फाज से याद नहीं करते थे, इसलिए मैं नाराहत रहती थी। तो बेटे ने कहा कि मैं इल्तमास करूंगा कि मेरे वालिदे माजिद आखरत में परेशान हैं, इसलिए आप राजी हो जाएं। फिर वो माँ राजी हुई कि तुम्हारे बाप ने जो भी बदकलामी या बदसलूकी की है मैं उस पर राजी हूं। अज़ीज़ान गिरामी, इंसान सिर्फ और सिर्फ ये जो जबान है अल्लसानो जुर्मुन सगीर व जुर्मुहु कबीर, ये जबान क्या है, बहुत छोटी सी मखलूक है। अभी आप देखें ये हाथ कितने बड़े हैं, पैर कितने बड़े हैं, लेकिन इनसे कम गुनाह सरगर्द होते हैं, लेकिन सबसे ज्यादा गुनाह इस जबान से सरगर्द होते हैं। अल्लसानो जुर्मुन सगीर, सबसे छोटी मखलूक है, यानी इस पूरे बदन में छोटी सी जबान है, जुर्म हूं कबीर और इसके जुर्म बहुत बड़े बड़े हैं, बहुत बड़े बड़े हैं। गीबत, तोहमत, चुगलखोरी, आप बताइए, रवायत में मैंने पढ़ा कि औरतों को बुरा भला कहना, जो हमारे मुआशरे में एक दूसरे को लोग इल्जाम तराशियां करते रहते, रवायत में 1000 साल की इबादत जाया हो जाएगी ये जो मुआशरे में है एक दूसरे को औरतों को बुरा भला कहते हैं, ऐसा है वैसा, जो भी है मैं बयान नहीं कर सकता हूं मेंबर से, लेकिन जो हमारे यहां मुआशरे में गुफ्तगू होती है 1000 साल की इबादत जाया हो जाएगी इंसान। अज़ीज़ान गिरामी, मुकल्लफ की हैसियत से, जो मुकल्लफ है यानी शरीयत ने मुकल्लफ जिसको करार दिया है, यानी चाहे वो जन हो और चाहे वो मर्द हो, औरत खातून में 3 कमी है, वो नाकसुल इबाद है, वो नाकसुल खत है, वो नाकसुल अक्ल है, यानी हमारे मुकाबले में 50% हो गया, नाकसुल इबाद,
یعنی ہم کو پورے مہینے عبادت کرنے کا موقع فراہم کیا ہے پروردگار عالم نے, لیکن ایک خاتون کو نہیں موقع فراہم. ناقص الخط, ہم جب حصہ لیتے ہیں اپنے ماں باپ سے تو ہم کو دو گنا ملتا ہے اور ایک خاتون کو ایک گنا ملتا ہے. اور گواہی, ایک مرد دو عورتوں کے برابر, یہ شریعت کا قانون ہے. تو خاتون سے آدھی ذمہ داری پہلے ہی ثابت ہو جاتی ہے. آدھی ذمہ داری پہلے سے ہی ثابت ہو جاتی ہے. لیکن عزیزان گرامی, جب ایک مرد ایک خاتون سے نکاح کرتا ہے تو نصف ایمان اس کا مکمل ہو جاتا ہے اور نصف ایمان کی حفاظت ہماری ذمہ داری ہوتی ہے. اس فرق کو ملاحظہ فرمائیں آپ کہ یہ تمام جو چیزیں ہیں, اور اگر وہ بیٹی کی شکل میں ہے تو رحمت ہے, اگر زوجہ کی شکل میں ہے تو نصف ایمان کو مکمل کرنے والی ہے, اور ماں کی شکل میں ہے تو پیروں تلے جنت پائی جاتی ہے. ان تمام چیزوں میں خود جناب فاطمہ زہرا صلوات اللہ علیہا کی عظمت کتنی بڑی ہے کہ آپ رحمت للعالمین کے لیے رحمت کل ایمان کے درجے سے جو فائز ہے, مولا متقیان علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام ان کی زوجہ ہے, الحسن والحسین سید شباب اہل الجنہ, حسن اور حسین جوانان جنت کے سردار ہیں. ان کی ماں جو جوانان جنت ہے کے سردار, ان کی ماں عبادت کے لحاظ سے بھی آپ کو ممتاز قرار دیا گیا ہے کہ آپ بطول ہیں, آپ ازرا ہیں, یہ عام خاتون نہیں ہے, یہ بطول ہے, یہ ازرا ہے. ناقص العقل اگر آپ دیکھیں کہ ایک خاتون ہے لیکن آپ جناب سیدہ صلوات اللہ علیہا کی ذات دیکھیں گے, انفسنا و انفسکم و نسانا و نساکم و انفسنا و انفسکم, آئے مبائلہ ملاحظہ فرمائیں, فقل تعالوا ندعو ابناءنا و ابناءکم و نسانا و نساکم و انفسنا و انفسکم, کہ بچوں کو لاؤ, عورتوں کو لاؤ اور نفسوں کو لاؤ, تاکہ مباہلہ ہو اور جھوٹوں پر لعنت کی جائے. وہاں صرف اور صرف جناب سیدہ تشریف لے جا رہے ہیں.
किसके खिलाफ? ईसाइयों के खिलाफ। खुद मीरास में आप तन्हा हैं, सरकार मुस्तफा की आप तन्हा बेटी हैं। ये आजमत मिली है और इसीलिए जहरा की जात को तमाम खवातीन के लिए नमूने अमल करार दिया गया है, ताकि तमाम खवातीन जहरा को नमूने अमल करार दें। आप अगर मुलाहिजा फरमाएं तो जनाब जहरा की जात घर में काम करने वाली खादिमा फिज़ा है, लेकिन एक दिन खादिमा खिदमत को अंजाम देती है तो एक दिन आप खुद अंजाम देती हैं। अगर आप खिदमत नहीं अंजाम दे रही हैं तो खुदा बंदे करीम आसमान से जिब्राइल और मीकाइल को भेज रहा है ताकि वो झूला झूला। ये तवज्जो करने का मकाम है कि जो इस दर्जे पर फायज है वो इसलिए फायज है क्योंकि उसने जो इंसानी अकदार में अखलाक की अहमियत है उसकी अदायगी की कि एक दिन खुद काम कर रही है, एक दिन फिज़ा काम कर रही है। जब तक इंसान मैदान अमल में चाहे वो खातून हो और चाहे वो मर्द हो, मैदान अमल में जहमत नहीं करेगा, यानी अपने नफ्स के ऊपर काबू नहीं करेगा, तब तक कुम्भ के परवरदिगार नहीं आएगी। लिहाजा जरूरी है कि हम अपने नफ्स के ऊपर काबू करें। इंसान खुदा की राह में निकलता ही नहीं। एक तमाम गुफ्तगू जो हुई मैंने आखिर में अर्ज किया कि जनाब सैयदा एक दिन खुद काम करती थी, एक दिन खादिमा। हमारे यहाँ कहाँ है कि अगर किसी घर घर में खादिम या खादिमा है तो कौन है जो बर्दाश्त करे? ये इबलाग इस्लाम है जो मदीने की गलियों में जनाब जहरा कर रही है। हर इंसान ये सोचे, चाहे वो मर्द है चाहे वो औरत है, वो मुबल्लिगे इस्लाम है। ये महदूद नहीं है कि मिंबर से जो बयान होगा वही तबलीग होगी, अमल के जरिए से, और अमल के जरिए से अहले बैत ने बताया। अहले बैत ने बताया है कि किस तरह हम अमलन लोगों की खिदमत करें और इबलाग इस्लाम। ये जनाब जहरा की जात वाला सिफात है कि जो मदीने में इस तरह तबलीग कर रही है। लेकिन मुसीबत भी आई उस जहरा के ऊपर कि जिसकी उम्र 18 साल थी। 18 साल जिसकी उम्र थी, लोग आग और लकड़ियां लेके दरवाजे पे जमा हो गए। अबुल हसन को बाहर निकाल दो, उस दरवाजे पे आग और लकड़ियां लेके जमा हो गए कि जिस दरवाजे पर, जिस जोड़ी पर, जिस दर पर, जिस दहलीज पर पैगंबर इस्लाम ने मुसलसल 6
6 महीने तक सलाम किया था, अस्सलाम अलैकुम या अहले बैतुन नबुवा व मादनुर रिसाला। जालिमीन आग और लकड़ियां लेके जमा हो गए, उस दर को नजर आतिश किया गया। रसूल की बेटी सैयदा दर दीवार के दरमियान आ गई। अरबाब अजा तारीख कहती है कि वो बच्चा जो शिकम में था वो शहीद हो गया। लोग घर में दाखिल हो गए, खैबर और खंदक के फाते के गले में रस्सियां डाल दी गई। कशा कशा मदीने की गलियों में खैशा जाने लगा। अरबाब अजा जहरा को जब गुस्से पाता हुआ एक मरतबा अबा को गोवतन किया, फिर अबुल हसन की मदद के लिए, वक्त के इमाम की मदद के लिए मदीने की गली में आ गई। खल्लू अबुल हसन, खल्लू अबुल हसन, खल्लू अबुल हसन, अबुल हसन को छोड़ दो, अबुल हसन को छोड़ दो। लेकिन किसी को शर्म ना आई, जहरा ने आगे बढ़कर अली के अबा के दामन को पकड़ लिया। जालिम ने हुक्म दिया उनफुस्ताजी आला मारो, पहलू शिकस्ता है, ताजी आला बाजू पे चल रहा है, बाजू भी जख्मी हो रहे हैं। अजरकुम मलल्ला, जहरा की ताकत ने जवाब दिया। लोग अली को मस्जिद में ले आए, जहरा फिर मस्जिद में आई। आने के बाद जहरा कहती है खल्लू अबुल हसन, अबुल हसन को छोड़ दो। लेकिन किसी को शर्म न आई। एक मरतबा जहरा फरमाती है अगर तुमने अबुल हसन को न छोड़ा तो मैं अपने बालों को परेशान कर दूंगी। अजरकुम मलल्ला, ये अल्फाज निकले कि मस्जिद की दीवारें बुलंद होने लगी। लोगों ने घबरा के अबुल हसन को छोड़ दिया। मेरा लाखों सलाम हो सैयदा के ऊपर कि जो वक्त के इमाम को बहिफाजत घर ले आई। लेकिन 60 हिजरी में सानिया जहरा इसी मदीने से बरामद हुई वक्त के इमाम हुसैन से। लेकिन अरबाब अजा करबल की सरजमीन पर हुसैन के सर तन में जदाई हो गई। सैदानिया दयार बदार तिराई الا لعنت الله على القوم الظالمين مسيال من الذين ظلموا اي من قلب ينقلب پروردگار عالم میں تم محمد والے محمد اس قلیل سی عبادت کو قبول فرما پروردگار عالم میں تم محمد والے محمد اس قلیل سی عبادت کو زاد اخرت قرار دے پروردگار عالم میں تم محمد والے محمد حاضرین و بانیان کے لیے حاجات مستجاب فرما کہ تمام مشکلات رفع فرما ان کے رزق میں خیر و برکت عنایت فرما تو تمام دنیاوی اور آسمانی بلاؤں سے محفوظ فرما پروردگار عالم میں تمام محمد والے من تمام شان حضر کرار کی جان مال عزت و آبرو کی حفاظت فرما ان کو کامیابی اور کامرانی عنایت فرما پروردگار عالم میں تمام محمد والے من جو بے روزگار ان کو روزی عنایت فرما جو برسر روزگار ان کے رزق میں خیر و برکت عنایت فرما جو بے اولاد ان کو اولاد نرینہ کی نعمت عنایت فرما جو مشتاق حج و زیارات ان کو مشرف فرما پروردگار عالم میں تمام محمد والے محمد جن مرحومین کے لیے مجلس اعضا منعقد ہے ان کی مغفرت فرما ان کے درجات میں بلندی عنایت فرما جوار معصومین میں جگہ عنایت فرما پروردگار عالم میں تمام محمد والے محمد بہترین دعا یہ ہے امام زمانہ کے ظہر میں تعظیم فرما آ حضرت کے اعوان و انصار میں شمار فرما آ حضرت کو ہم سے راضی اور خوشنود فرما اللہم تقبل منا انک انت السمیع العلیم و سمیع الدعا ما شاء اللہ ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم سبحان ربک رب العزت عما یصفون و سلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین آپ حضرات سے التماس ایک مرتبہ سورہ ہم تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت کر کے دھرمسی پروار کیشوانی پروار اکبر علی جمعہ بھائی آشاریہ گرو